हेलो गाइस। इस बिगड़ते मौसम में अगर आपके घर 5 साल से छोटे बच्चे हैं, उनका तबीयत बिगड़ गया है, जैसे कि सर्दी हो गया, खांसी हो गया, जुकाम हो गया, बुखार हो गया, कफ आ रहा है और आपने किसी दुकान से कफ सिरप ला के उसको पिला दिया है, तो प्लीज़ उसको बंद कर दीजिए, उस सिरप को फेंक दीजिए। क्योंकि पहले भी मैं बता चुका हूँ, एक बार और बता देना चाहता हूँ। मार्केट में जो फेक कोल्ड कफ सिरप आया है, जिसका नाम कोल्ड ड्रिप है, उसको सरकार ने कई राज्यों में बंद कर दिया। उसका साइड इफेक्ट दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। तो प्लीज़ अगर आपके बच्चों को ऐसा कोई दिक्कत है तो अपने मन से कोई इलाज ना करें, कोई सिरप ना पिलाएं, किसी अच्छे से डॉक्टर को दिखा के ही उसका इलाज कराएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। ठीक है।